अस्सलाम वालेकुम। हमें हिचकियाँ क्यों आती हैं? अभी कल की बात है कि मैं अपने दोस्त के साथ बैठा था तो उसे अचानक से हिचकियाँ आना शुरू हो गई। यकीनन आपको भी कभी ना कभी हिचकियाँ ज़रूर आई होंगी। क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है? आज की इस वीडियो में हम आपको इसके पीछे की साइंस बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमें हिचकियाँ हमारे पेट में मौजूद डायफ्राम मसल्स की वजह से आती हैं। डायफ्राम एक गुंबद यानी डोम नमा मसल होता है जो हमारे फेफड़ों और मैदे के दरमियान मौजूद होता है और नॉर्मली अच्छे से काम कर रहा होता है। जब हम सांस लेते हैं हमारा डायफ्राम सिकुड़ जाता है यानी कॉन्ट्रैक्ट होता है, जिसकी वजह से हमारे लंग्स को फूलने का मौका मिलता है और इसी तरह हवा नाक या मुंह के जरिए लंग्स में दाखिल हो जाती है। इस प्रोसेस को इनहेलेशन कहा जाता है और जब हम सांस बाहर निकालते हैं तो डायफ्राम रिलैक्स कर जाता है और लंग्स सिकुड़ जाते हैं और फिर हवा हमारे लंग से बाहर खारिज हो जाती है। इस प्रोसेस को एक्सहेलेशन कहा जाता है। ताहम बाज़ औक़ात ये कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन प्रॉपरली नहीं हो रही होती और ऐसा ज़्यादातर बेढंगी खुराक खाने की वजह से होता है। यानी अगर बहुत ज़्यादा खुराक खा ली जाए तो हमारा मैदा यानी स्टमक फूल जाता है, जिसकी वजह से डायफ्राम मसल्स में डिस्कम्फर्ट पैदा होती है और फिर डायफ्राम इर्रेगुलरली कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करता है। इस रेगुलर कॉन्ट्रैक्शन की वजह से हवा अचानक से हमारे गले में दाखिल होती है और वोकल कॉर्ड से टकराती है, जिसकी वजह से हिचकी की आवाज़ पैदा होती है। याद रखिए, बाज़ औक़ात हिचकी इमोशनल स्ट्रेस की वजह से भी आना शुरू होती है। इस पर फिर किसी वीडियो में बात करेंगे। शुक्रिया।